बच्चों ये देखो ये क्या है? ये तो नंबर लगे हुए हैं इन सब के पीछे। चलो देखते हैं क्या है। तो नंबर एक को हटाते हैं, देखते हैं क्या है। ओ प्यारा मुर्गा है, देखो कितना प्यारा मुर्गा है। वाओ, बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया। वाओ इसका लुक देखो, बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया। वाओ, मुर्गे जाओ तुम अपनी जगह पे। तो चलो देखते हैं नंबर दो में क्या है। नंबर दो में वाओ, देखते हैं क्या है नंबर दो में। वाओ कितनी प्यारी गाड़ी है। वाओ ये तो कार है, बहुत ही प्यारी बहुत ही बढ़िया बहुत बढ़िया। वाओ बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया। वाओ नंबर थ्री पे देखते हैं क्या है। ओ वाओ कितना बढ़िया है। वाओ इसमें भी गाड़ी है नंबर थ्री पे। वाओ बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया, कितना मस्त गाड़ी है। चलो तुम भी यहाँ पे लग जाओ। कितने प्यारे दिख रहे हैं, बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया। आज इन सब का रेस कराएंगे, देखते हैं कौन जीतेगा। तो वीडियो को लास्ट तक देखिएगा क्योंकि बहुत ही बढ़िया रेस कराने वाले हैं हम। ओ नो बहुत बढ़िया। नंबर पे चार पे देखते हैं क्या है। वाह ये तो सुपर बाइक लगती है। हाँ सुपर बाइक है गाइस। अगर आपको चाहिए तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए गाइस। बहुत ही बढ़िया। तो आज इन सब का रेस कराते हैं, देखते हैं कौन जीतता है। बहुत ही बढ़िया बहुत ही बढ़िया। आज हम इन सब का रेस कराने वाले हैं। चलो रेस कराते हैं, देखते हैं कौन जीतेगा इन सब में से। रेस के लिए देखो हम एक जहाज भी लेके आए हैं, क्योंकि जहाज नहीं रहेगी तो मज़ा कैसे आएगा। तो हम एक जहाज भी लेके आए हैं और इन सब का रेस कराते हैं। तो देख सकते हैं हम इनको रेस के लिए लाए हैं पूरे हाईवे पे। तो इन सब का रेस कराते हैं। पहले ये प्यारी गाड़ी मेरी प्यारी कार जाएगी, देखते हैं कितना दूर तक जाती है। जो सबसे दूर जाएगा वो ये रेस जीत जाएगा। तो लास्ट तक देखिएगा कौन जीतता है, जहाज जीतता है कि सुपर बाइक जीतता है। तो इसे हम छोड़ते हैं, देखते हैं कहाँ तक जाता है। वाह बहुत ही बढ़िया बहुत ही बढ़िया। ये तो बहुत दूर चली गई, ये तो सुपर कार है। और इसको हम दूसरी कार को देखते हैं ये कितनी दूर तक जाती है। तो इसको भी हम भेजते हैं, जाओ कार तुम भी जाओ। वाह बहुत ही बढ़िया बहुत ही बढ़िया। ओ ये तो उसके ही पास चली गई, दोनों भाई हैं देख सकते हैं। बहुत ही बढ़िया बहुत बढ़िया। अब यहाँ पे जहाज जाने वाली है, देखते हैं जहाज कैसे कितना दूर तक जाती है। ये रेस जीत पाती है कि नहीं। बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया। यो वाओ ये तो उस कार से पीछे ही रह गई रेस। अभी तो सुपर बाइक बाकी है, देखते हैं कितना दूर जाती है। चलो इन सब का भी देखते हैं। अभी सुपर बाइक उड़ेगी, जाओ तुम भी। वाओ सुपर बाइक, तो सुपर बाइक भी पीछे रह गई और ये जहाज भी पीछे रह गई। तो हमारे असली विनर चलो देखते हैं कौन होता है। सबसे दूर कौन सी गाड़ी आई है, ये भी तो पीछे रह गया है। और ये सुपर बाइक भी पीछे रह गया है और ये वाली गाड़ी भी पीछे रह गया है। फाइनली विनर में भी ये गाड़ी होती है नीली वाली। कितना बढ़िया रेस तुमने जीता है। वाह बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया। तो आज ये गाड़ी हमारी विनर हुई। तो इसके लिए एक वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा बच्चों दोस्तों। अब हम कराने वाले हैं एक आपस में टक्कर, देखते हैं कौन सबसे ज़्यादा टक्कर मारता है। तो चलो सबसे पहले हम इस जीती हुई गाड़ी को टक्कर मारते हैं इस बाइक से। तो देखते हैं कौन सा ज़्यादा टक्कर मारता है, कौन जीतता है इसको। गाड़ी और बाइक सामने आमने सामने हो चुके हैं। अब इन सब का टक्कर मारते हैं, देखते हैं कौन टक्कर ज़्यादा मारता है। तो चलो टक्कर मारते हैं, देखते हैं कौन एक साथ, देखते हैं कौन जीतता है। वाह बढ़िया काफ़ी बढ़िया टक्कर हुआ यहाँ पे। दोनों ही टक्कर आगे पीछे नहीं हुए हैं। तो फिर से एक बार टक्कर मारते हैं, देखते हैं कौन मारता है। ओह नो ये तो आपस में भाग गए, जाके उस वाली गाड़ी को टक्कर मार दिया। तो फिर से एक बार और टक्कर मारते हैं, इस वाली गाड़ी से उस पे मारते हैं, देखते हैं कौन जीतता है। ये गाड़ी उसको ढकेल लेती है कि नहीं। तो चलो हम टक्कर मारते हैं और देखते हैं ढकेल देती है कि नहीं। बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया। वाह टक्कर मारी काफ़ी अच्छी। फिर से एक बार देखते हैं, जाओ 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 जाओ। वाह कितना मस्त कार है। इस बाइक को देखते हैं, बाइक उस वाली जहाज को जाओ टक्कर मारो, जाओ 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 जाओ। ये तो गाड़ी भाग गई, उधर देखो भाग गई गाड़ी। अब जहाज की बारी है, ये देखो आमने सामने दोनों गाड़ी खड़ी हो गई, कितना बढ़िया दिख रहे हैं। देखते हैं मार, वाह कितनी मस्त टक्कर हुई। अब जहाज को लेके आते हैं, बहुत ही बढ़िया बहुत ही बढ़िया। जहाज को भी यहाँ पे टक्कर माराएंगे, देखते हैं कौन जीतता है। वाह ये तो सब दोनों गाड़ी को ढकेल दिया। बाइक को लाते हैं, बाइक भी आ चुकी है। अब बाइक देखते हैं इन सबको ढकेल पाता है कि नहीं। तो चलो हम
कर मराते हैं। वाह, कितना बढ़िया है। ऐसे ही वीडियो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और लाइक करें वीडियो को। धन्यवाद।